हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स डॉट कॉम आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए मेरे सामने LG का CRT टीवी रिपेयर होने के लिए है। इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम है। LG का मॉडल नंबर है RD20CA30M। ये 20 इंची का टीवी है CRT। तो इसमें समस्या है, साउंड नहीं आ रहा, आवाज़ ही फुल है और यहाँ पे टीवी की भी आवाज़ फुल है। और RC सॉकेट में हमारी लीड भी लगी है ऑडियो वीडियो की कम्प्लीटली। कोई दिक्कत नहीं है। इसमें इंटरनली प्रॉब्लम है। देखेंगे इसमें दोस्तों खोल के, इसमें क्या समस्या, खोल तो दिया हमने। अब हम इसमें चेक करेंगे इसमें कहाँ पे ऐसी समस्या आई। देखिए मैं लीड आपको दिखाना चाहता हूँ। लीड यहाँ पे लग रही है ऑडियो वीडियो की, और मैं सेटअप बॉक्स की तरफ लेके चलता हूँ आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पे मेरी सेटअप बॉक्स में भी लगी हुई है पूरी तरह से। देखिए ये रही सेटअप बॉक्स में लगी हुई है, फिर भी नहीं चला। ये आपको दिखाने के लिए लगाया, कभी आप समझे कि सर ऑडियो आपने वहाँ से तो लगा नहीं रखी। मैंने आपको दिखा दिया दोनों तरफ लगी हुई है, फिर भी इसमें साउंड नहीं आ पा रहा है, स्पीकर नहीं चल रहे। यहाँ पे टीवी की आवाज़ भी फुल है। मैं बंद करके भी चला रहा हूँ, फिर देखिए इसको बंद करके चलाते हैं। तो देखिए मैं AV पे करता हूँ। देखिए कोई भी साउंड नहीं यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है, ना ही कोई सुनाई दे रहा है। देखिए मैं चैनल वगैरह भी चेंज कर रहा हूँ, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो वैसे देखते हैं इस टीवी में क्या समस्या है, सबसे पहले क्या क्या चेक कर। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना। हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। आप भी इलेक्ट्रॉनिक्स का काम सीखना चाहते हो, और साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना, नोटिफिकेशन तभी आएगा आपके पास रोज़। तो सबसे पहले हमें करने हैं इसके स्पीकर चेक। स्पीकर चेक कैसे करने हैं, यहाँ पे जैक बाहर निकालना है। तो पहले तो वायर चेक कर लें, कोई वायर वगैरह तो नहीं टूटा। देखिए दोनों तरफ इधर भी कनेक्टर लगे हुए हैं, और हम इधर देखें तो इधर भी कनेक्टर लगे हुए हैं, बिल्कुल अच्छी तरह से मतलब सेट है, कोई दिक्कत नहीं लग रही है। फिर इसके बाद में जो है इसकी कनेक्टर निकालेंगे इसके अंदर से। तो कनेक्टर में हम देखें तो कोई गंदगी वगैरह भी नहीं है, और जो जहाँ पे लगा हुआ है पिन में उसमें भी कोई गंदगी नहीं है। तो समस्या इसके अब बोर्ड में ही है। तो बोर्ड में चेक करने से पहले आप इसको स्पीकर चेक करने हो। स्पीकर कैसे चेक करेंगे, कोई भी 9 वोल्ट की बैटरी ले, मतलब कोई भी 4 वोल्ट से ऊपर की बैटरी ले लीजिए, कम मिलियम पे इस तरह की ले लीजिए, 9 वोल्ट की जो मीटर वाली होती है। और इसकी जिक पे इस तरह से तार लगा के देखिए। तो जैसे ही आप हटाओगे लगाओगे, आपको टक टक का साउंड इस तरह से नज़र आएगा, मतलब इस तरह सुनाई देगा। इस तरह से आपको सुनाई देगा, आप हटाओगे लगाओगे, आप हटाओगे लगाओगे। तो इसका मतलब है हमारा स्पीकर तो ओके है। स्पीकर की तो हमारी कोई ऐसी समस्या इसमें नहीं है, स्पीकर बिल्कुल क्लियर है। अगर जैक ख़राब होती तो यहाँ से, जहाँ से मैं वायर लगा रहा हूँ जैक पे से भी नहीं जाती। तो प्रॉब्लम हमारे इस बोर्ड में ही है। तो बोर्ड में कहाँ प्रॉब्लम है, क्या क्या चेक करना है, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसमें IC दिखाना चाहता हूँ, IC कौन सी है। तो IC इसमें लगी है दोस्तों TDA 2006, देख सकते हो TDA 2006 लगी हुई है। तो इसकी पिन नंबर 4 पे हमारी स्पीकर आउट होती है, पिन नंबर 5 पे हमारी 24 वोल्टेज इनपुट होती हैं। फिर ऑडियो 1 पे, मतलब पिन नंबर 1 पे ऑडियो इन होती है। तो सबसे पहले इसकी वोल्टेज ही चेक करनी है। 5th वाली पिन पे वोल्टेज आ रही है नहीं। IC तो शॉर्ट नहीं है, क्योंकि अगर IC शॉर्ट होती तो स्पीकर में हम इस तरह का थोड़ा सा साउंड सा आता, मतलब टक जैसी ऑन होते टक जैसी आता। तो स्पीकर की पिन से अगर हम यहाँ पे बात करें, एक तो देखिए ग्राउंड पे लगा हुआ है, ठीक है। और एक हमारा यहाँ पे मतलब बीच वाली पिन पे, सबसे बीच वाली पिन पे, पिन नंबर 3 पे, ठीक है, ग्राउंड पे लगा हुआ है। और स्पीकर का दूसरी जो पिन है यहाँ पे, अगर हम ट्रैकिंग की बात करें तो यहाँ से जंपर जाता हुआ पिन नंबर 4 पे आ रहा है। यहाँ पे पिन नंबर 4 पे IC की। तो ट्रैकर तो ठीक है, मतलब ट्रैकिंग तो इसकी ठीक है, मतलब प्रिंट वगैरह तो ठीक है, कोई फट भी नहीं। पहले भी शायद इसमें किसी ने काम किया है, थोड़ा उसने दिमाग नहीं लगाया, ठीक नहीं हो पाया होगा। चलो छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं। और यहाँ पे पिन नंबर 5 है हमारी, तो इस पर हमें वोल्टेज चेक करनी है, हमारी वोल्टेज बननी है या नहीं, आ रही है या नहीं। तो IC को लगे लगे चेक कर लो, क्योंकि टीवी की इतनी जल्दी ये वाली IC ख़राब नहीं होती है। कभी आप ये शॉर्ट हो गई है इसलिए वोल्टेज नहीं आ रही, बेफिक्र है। पहले ट्रैकिंग देखिए, पिन नंबर 5 की कहाँ जा रही है, यहाँ जंपर लग के फिर इधर को आती हुई, यहाँ पे गौर से देख लीजिए, यहाँ एक जंपर लगा हुआ है, और यहाँ से ट्रैकिंग होती हुई नीचे जाके, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, यहाँ से होते हुए, मतलब जहाँ पे इसकी ट्रैकिंग जाके रुक रही है ये 24 वोल्ट वाली, वो उस पर ध्यान देना है कि कहीं से हमारा कोई प्रिंट वगैरह तो नहीं फट रहा, या कोई चीज़ ओपन तो नहीं है। देखिए यहाँ पे आती हुई, यहाँ से एक जंपर है, फिर यहाँ पे आ गई, ठीक है। और यहाँ से होते हुए देखें कहाँ गई, यहाँ पे जा रही है, ठीक है। और यहाँ से जो जंपर जा रहा है, ये नीचे देख रहे हैं 2 जंपर यहाँ से, और फिर आगे की तरफ। मतलब हमें ट्रैकिंग करनी है, ये नहीं मत समझो कि यहाँ पे ऐसा नहीं है। मतलब ट्रैकिंग करनी है कि कहाँ पे जाके रुक रहा है।
जहाँ पे जाकर रुक रहा है उस कंपोनेंट को चेक करना है। तो हमारा यहाँ पे आकर रुक रहा है एक डायोड के ऊपर, उसके आगे तो एसएम ट्रांसफार्मर है, एसएम ट्रांसफार्मर पे 24 वोल्ट लिख के एक हमारा डायोड लगा हुआ है जिसका पॉजिटिव आईसी की तरफ है, यानी आउट की तरफ है। यहाँ पे यहाँ पे डायोड लगा है। तो हम ट्रैक करते करते ऊपर से आएंगे कि यहाँ तक वोल्टेज वगैरह जा रहे हैं या नहीं। तो मल्टीमीटर लेंगे और मल्टीमीटर को पहले तो 20 वोल्ट पे सेट कर लो या 200 वोल्ट पे सेट कर लो, कोई बात नहीं, डीसी रेंज पे दिखाता हूँ मैं ज़रा आपको भी। तो मैंने बिल्कुल कैमरा पहले सेट किया, आपको दिखाता हूँ जिससे कि आपको देखने में समस्या ना हो। देखिए गाइस, अब आपको चमक रही होंगी आईसी की पाँचों पिन। ये पिन नंबर 5, फिर ये बीच हमें छोड़ देना सबसे। अब पिन नंबर 5 हमें वोल्टेज चेक करनी है 24 वोल्ट। अगर उससे कम आती है तो हमारे कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। तो 200 पे कर लो या 20 पे कर लो पहले, कोई बात नहीं। तो और सेट को हमने ऑन कर दिया है, सेट ऑन है इस टाइम, मतलब टीवी ऑन है। तो पिन नंबर 5 पे वोल्टेज चेक करें, देखिए 1.1213 दिखा रहा है, जो कि बहुत गलत है, यानी कि सही नहीं है वोल्टेज, यानी कि कहीं ना कहीं फॉल्ट है। अभी पिन को थोड़ा सही से लगाएंगे से मीटर को थोड़ा सा, अभी मैं आपको जूम करके दिखा दूँ। अब मैं इसकी दोस्तों ट्रैकिंग पे चलूँगा, मतलब ये पिन नंबर 5 जो है एसएम ट्रांसफार्मर के पास से जो आ रहा है वहाँ पे धीरे धीरे जा के चेक। अब देखिए बिल्कुल सही जो है अब दिखा रहा है 1.4041। तो ट्रैकिंग पे धीरे धीरे चलेंगे आगे की तरफ। तो जहाँ जहाँ ट्रैक जा रहा है इसका देखेंगे, क्योंकि नीचे जंपर लग रहे हैं और कुछ नहीं, मतलब ट्रैक का मतलब जहाँ से आईसी लगी है पिन नंबर 5 है उस पिन से लेके, मतलब एक तरह का मान लीजिए आपके घर से और खंबे तक जो तार जा रहा है उसको चेक करना है हमें, इस तरह का ट्रैकिंग कर रहा हूँ मैं। तो ऐसे ही जो इसकी आईसी है, आईसी के पिन नंबर 5 है, उस पे से जो हमारा वायर जा रहा है, मतलब प्रिंट जो जा रहा है एसएम ट्रांसफार्मर तक, जहाँ से मतलब सप्लाई आ रही है वहाँ तक चेक करना है कहीं से फॉल्ट तो नहीं है, कहाँ पे फॉल्ट है। तो हम धीरे धीरे लेके जा रहे हैं, हम धीरे धीरे एसएम ट्रांसफार्मर तक पहुँच गए हैं, मतलब जो मेन ट्रांसफार्मर है। थोड़ा मीटर में आपको सफ़ा नज़र नहीं आ रहा होगा, पर मैं आपको बता रहा हूँ इसमें अभी भी वही वोल्टेज आ रही है। देखिए अभी हमें 1 अभी 20 पे सेट है तो पॉइंटों में आ रही है, अभी तो सीधी सी बात है 1.42 तक आ रही है। हम एसएम ट्रांसफार्मर तक आ गए हैं बिल्कुल, जब भी एसएम ट्रांसफार्मर से आउटपुट आ रही है उस तक ही हम देखने पा रहे हैं। तो यहाँ पे हमें अभी भी 1.4142 ही मिल रही है। तो रीज़न क्या है, अदरवाइज़ अगर प्रॉब्लम होती सप्लाई में तो हमारी पिक्चर नहीं आती, या हमारे मतलब ग्राफिक में मतलब जो हमारी पिक्चर बड़ी नहीं है, मतलब छोटी बड़ी होती, प्रॉब्लम होती अगर सप्लाई में होती। तो ऐसा तो नहीं है। और आईसी भी हमारे यहाँ पे ठीक है, मतलब उसमें शॉर्टिंग भी नहीं है। तो हमारा क्या प्रॉब्लम है, यही है फॉल्ट। यहाँ पे एक डायोड का सिंबल बना हुआ देख रहे हैं, जहाँ पे हमारी ट्रैकिंग रुक रही है, यहाँ पे 2 डायोड का सिंबल बन रहे हैं। तो यहाँ पे एक ये वाला सिंबल, तो हमारी ट्रैकिंग यहाँ पे आके रुक रही है, फिर सीधा एसएम ट्रांसफार्मर पे आ रही है, यानी कि बीच में एक डायोड लगा है, डायोड का सिंबल दे रखा है। तो वो कौन सा डायोड है अभी ऊपर ज़रा देखेंगे, ये यहाँ पे इस कंडीशन में, ठीक है ना। मान लीजिए आपके पास जो आ रहा है घर से लेके खंबे तक जो लाइन आ रही है उसके बीच में एक डायोड लग रहा है, और डायोड से बाद में तो ठीक है लाइन, और डायोड से पहले जो आपके घर में जा रही है वहाँ पे लाइन नहीं जा रही। तो रीज़न क्या है, वो डायोड ख़राब है। तो उस डायोड को ओपन करेंगे तो देख सकते हो यहाँ पे एक डायोड की जगह छोटा सा उसकी तरह लगा है, जैसे हमारा जेनर डायोड होता है पुराने का। तो ये भस्ट भी हो रहा है या ये बर्न भी हो रहा है। देखिए यहाँ पे एक तरफ से हट भी गया है। अगर हम बात करें, या तो ये गल चुका है, इस रीज़न से हो चुका है, क्योंकि जब मैं एक तरफ से देखिए दोस्तों पकड़ के एक तरफ करा तो ये टूट के ही गिर गया। ये तो गलने का कारण हो सकता है इसका। देखिए इस तरह का था इसमें कांच का, यानी कि एक जेनर डायोड की तरह। तो इसका सिंबल जो है पॉजिटिव का, मतलब जो पट्टी एरिया है वो आईसी की तरफ। चलो दोस्तों मैं आपको एक कमेंट के लिए रिक्वेस्ट करता हूँ, आप बताना डायोड का जो पट्टी वाला एरिया था वो निगेटिव होता है और पॉजिटिव होता है, या और क्यों होता है निगेटिव और क्यों ही पॉजिटिव होता है, मुझे कमेंट में बताना। फिर मैं उसका अगली वीडियो में नेक्स्ट हाईलाइट करूँगा नाम, जो भी आप सही कमेंट करोगे मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। जो हमारा डायोड होता है उसका पट्टी वाला एरिया पॉजिटिव की तरफ रखने, पॉजिटिव है वो या नेगेटिव है पट्टी वाला एरिया, ज़रूर बताना, फिर मैं बताऊंगा किसका जवाब सही था। देखते हैं कौन कौन क्या जवाब देते हैं। तो गाइस इसमें से पुराना हम जो मतलब इसमें जेनर डायोड लगा था उसको बाहर निकालते हैं, उसकी जगह हम डायोड ही लगा देंगे, वो एक तरह का डायोड ही है, बेफिक्र रहिए। यानी कि इसकी सप्लाई 24 वोल्ट की सप्लाई देने के लिए उसको जा रहा था, ठीक है। तो इसको बाहर निकाल देंगे दोनों तरफ की पिन।
या तो इसका दोस्तों रीज़न रहा है ये काफ़ी समय हो गया गल के टूट गया, या ये धीरे किसी ने ज़्यादा आवाज़ पे कम से कम 2 से 3 घंटे बजाया होगा, ये तब ख़राब हुआ है, इसका रीज़न ख़राब होने का। तो इसकी जगह आप दोस्तों 4007 का डायोड लगा सकते हैं, या 209 या 207 या 204 या 205 ये भी लगा सकते हो, जो DTH की सप्लाई में सेकेंडरी सेक्शन में लगे होते हैं। ठीक है, जिसका पट्टी वाला एरिया है वो IC की तरफ रखना है, जैसे उसमें सिंबल बना हुआ है, और निगेटिव मतलब और बाकी जो ब्लैक एरिया है वो SM ट्रांसफार्मर की तरफ रखना है, मतलब जिधर को ट्रैकिंग जा रही है, जैसे वहाँ पे सिंबल बना हुआ है। थोड़ा सा भी मैं आपको लाइट फिल करके दिखाता हूँ, देखिए जिधर एक लाइन पर पट्टी बनी हुई है पट्टी की तरफ रखना है, ठीक है ना, और जिधर बाकी एरिया है वो उधर की तरफ। अभी हम लगा के दिखाएंगे आपको, बेफिक्र रहिए, और फिर देखेंगे कि वोल्टेज पूरी बनती है या नहीं। अगर IC शॉर्ट होती तो गाइस ऐसा नहीं होता कि वो मतलब ये क्या होता, यहाँ पे वोल्टेज तो बिल्कुल 0 हो जाती। ठीक है, और जैसे कि हमारा स्पीकर है उसमें ऑन करते ही टुक कुछ मतलब आगे की तरफ भाग जाते हैं डायरेक्ट। पर मैं आपको बताना चाहता हूँ टीवी में ऑडियो IC इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती है। ख़राब 90% चांस हैं कि आज तक मैंने देखा है, बहुत मतलब 90% में देखा है आज तक ख़राब नहीं हुई है IC। क्या होता है, या तो सप्लाई ट्रैकिंग में प्रॉब्लम हो जाती है, या मेन IC से जो उसकी ऑडियो आती है वो ही नहीं आ पाती। पर लेकिन अभी तो फ़िलहाल यहाँ पे वोल्टेज नहीं बन पा रहे, इसके कारण ये IC नहीं चल रही है। तो वोल्टेज हम इसके बनाते हैं, फिर इसको चेक करते हैं चल रही है नहीं। तो गाइस हमने देखिए यहाँ पे सोल्डिंग कर दी है, सोल्डिंग तो कर दी। अब ज़रा इसको काट देते हैं जो इसके एक्स्ट्रा पिन है, और अब हम यहाँ पे वोल्टेज चेक करने होंगे। तो गाइस देखिए हमने यहाँ पे ये डायोड लगा दिया है, ठीक है, और बिल्कुल सीधी तरह लगाया है। जिसकी पॉजिटिव एरिया है मतलब जो जाता हुआ है वो IC को जा रहा है, और जो निगेटिव है वो हमारा SM ट्रांसफार्मर की तरफ से जो निकल रहे हैं 24 वोल्ट, मतलब एक तरह की हाई फ्रिक्वेंसी। ठीक है, देखिए यहाँ पे लग चुका है डायोड, देख सकते हो जो हमने लगाया नया बिल्कुल अभी 4000 से। ठीक है, अब ज़रा वोल्टेज चेक करते हैं। इसको बोर्ड को ऐसे रखते हैं, कैमरे को मैं ज़रा सेट करता हूँ, आपको दिखाने के लिए बिल्कुल पास ला कर दिखाऊँगा। अभी मैंने सेट को ऑन किया, अब इस पर वोल्टेज चेक करते हैं वहीं पे जहाँ से आउटपुट निकल रही है। देखिए थोड़ा सही से लगाता हूँ पिनों को, थोड़ा अब ज़्यादा आएगी 24 वोल्ट, तो 200 पे सेट कर लेंगे। तो गाइस देखिए 24 की जगह 25, 26, 27 भी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए 26.4 आ रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऊपर की तरफ जाएंगे, अब सीधा पिन नंबर 5 पे चेक करेंगे IC की कि वहाँ तक आई है नहीं, आज ही होगी क्योंकि टैग तो सही था। देखिए 26.43 यानी कि आ गई है, बिल्कुल करेक्ट वोल्टेज अब आ रही है। पहले यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रही थी पिन नंबर 5 पे, अब पिन नंबर 5 यानी कि IC पे हमारी वोल्टेज पूरी आ गई। और ऑडियो वगैरह सेक्शन तो हमारा क्लियर हो गया क्योंकि उसमें इतना जल्दी फॉल्ट भी नहीं आ पाता एक तरह। तो वोल्टेज देखिए पास से दिखा रहा हूँ, बिल्कुल पिन नंबर 5 मैंने फिर से लगाई आपके सामने, मीटर में देख लिया आपने, वोल्टेज ओके है। तो इस कंडीशन में आप अपना CRT TV की बोर्ड को सीधा करेंगे, और अब इसको आराम से बहुत ही सावधानी से इसकी पिन लगा के जैक लगा के जो है इसकी स्पीकर वाली चेक करेंगे इसको कि इसमें साउंड आया नहीं। ऑडियो वीडियो लीड लगी हुई है, सेटअप बॉक्स ऑन है, हमने यहाँ पे TV भी ऑन है, बस इसे AV पे लगाना है। तो देखिए गाइस AV पे लगाना है हमें। अब इसका AV बटन कहाँ गया, और ये रहा इसका AV बटन, मैं लगाया AV पे तो काफ़ी ज़्यादा, देखिए कितना ज़्यादा साउंड आ रहा है इसमें, मेरी आवाज़ कम पड़ जा रही है। तो मैं देखिए आवाज़ बढ़ा यहाँ पे मंदी तेज़ कर रहा हूँ। अदर चैनल पे भी देखिए गाइस हटा चढ़ा के देख रहा हूँ, उसमें चैनल पर रोक नहीं सकता क्योंकि किसी को दिखाना सही नहीं है, समझ गए होंगे आप कि मैं चैनल बार रोक के आवाज़ क्यों नहीं दिखा रहा ज़्यादा देर। यहाँ पे मतलब कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी वो मैं बता दूंगा आपको कमेंट में, क्योंकि मैं किसी का प्रोग्राम ऐसे अपने चैनल पर नहीं दिखा सकता, ना किसी की साउंड ज़्यादा देर दिखा सकता। पर आप समझ गए, यहाँ पे आवाज़ तो आ गई, आवाज़ बिल्कुल क्लियर है, देखिए हर चैनल पे आ रही है, और मंदी तेज़ भी हो रही है। देखिए पूरी मंदी भी हो गई, पूरी तेज़ भी हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए मंदी तेज़ भी हो रही है, और टीवी की भी अभी दिखाते हैं, टीवी की भी काम कर रही है या नहीं। तो गाइस देखिए बिल्कुल परफेक्ट बढ़िया तरीके से हमारा टीवी ओके हो चुका है। दोस्तों इसमें एक छोटा सा इस फॉल्ट नहीं, हमारा टीवी की प्रॉब्लम को वे रखा था, मतलब इसमें साउंड नहीं आ पा रहा था, स्पीकर ओके था, IC ओके थे, RC सॉकेट वगैरह ओके थे, सिर्फ सप्लाई ना जाने के कारण हमारी IC बंद थी, जिसके कारण हमारे ये प्रॉब्लम आई। तो आई होप दोस्तों आप भी इसी तरह से कर सकते हो, कोई ज़्यादा बड़ा वो नहीं है, बस थोड़ा सा ढूंढने का तरीका हो जाए, बिल्कुल रिलैक्स माइंड से काम करिए, सब कुछ हो जाता है ठीक।
बस करने वाला चाहिए थोड़ी सी मेहनत। तो मैं बंद करके चला रहा हूँ दोस्तों, देखिए बढ़िया तरीके से चल रहा है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर करना, और समझ में आ गई हो तो कमेंट में ज़रूर बताना कि हाँ हमारी समझ में आई। और दोस्तों मैंने जो डायोड का जो बताया, प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट करके जाना आप पॉजिटिव डायोड में कौन सा सिरा मानते हो, पट्टी वाला या बाकी एरिया, ठीक है ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, उससे शेयर कर दें। तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।